हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है मुदगल बायोलॉजी में। आज हम बात करेंगे किंगडम प्रोटिस्टा के एक ग्रुप जिसका नाम है स्लाइम मोल्ड्स। अभी हम किंगडम प्रोटिस्टा में देखिए डायनोफ्लैजिलेट पढ़ चुके हैं, क्राइसोफाइट्स पढ़ चुके हैं, यूग्लिनोइड्स पढ़ चुके हैं। चौथा ग्रुप है जिसका नाम है स्लाइम मोल्ड्स। स्लाइम मोल्ड्स देखिए क्या होता है, सेप्रोफिटिक। एस से स्लाइम मोल्ड्स, एस से सेप्रोफिटिक। सेप्रोफिटिक क्या होते हैं, देखिए जैसे कोई पत्ती है या कोई भी डेड एनिमल है, मृत पदार्थ है, उस पर जाएंगे, देन अपने जो एंजाइम्स हैं उनको सीक्रेट करेंगे और उससे कार्बनिक पदार्थों का यानी ऑर्गेनिक सब्सटेंस का चूषण करेंगे, यानी सक्शन के द्वारा अपना भोजन प्राप्त करेंगे। ठीक है, ये कोई डेड एनिमल्स हैं या लीव्स है या टहनी है, कुछ भी हैं, उस पर जाएंगे, उस पर जाके अपना एंजाइम सीक्रेट करेंगे और उससे जो कार्बनिक ऑर्गेनिक जो सब्सटेंस हैं उनको निकाल के और अपना भोजन लेंगे, तो उनको बोलते हैं सेप्रोफिटिक यानी कि मृतोपजीवी। ठीक है, अगला ये क्या करते हैं, लीव्स एंड ट्विंग्स डिकेइंग, जो अपघटित होने वाले पदार्थ हैं, यानी कि जो सड़े गले पदार्थ हैं, सड़े गले पदार्थ जैसे पत्तियाँ टूट के गिर गई, मिट्टी में पड़ी हुई हैं, वो सड़ रही हैं, तो उन पे जाके ये अपना जीवन यापन करेंगे। अगला ट्विंग्स यानी टहनी, कोई भी पेड़ से टहनी गिरी, नीचे मिट्टी में मिल गई, उसके बाद उस पर जाके वो धीरे धीरे गलना शुरू होगी, तो उस पर अपना एंजाइम सीक्रेट करेंगे और उससे जितने भी कार्बनिक पदार्थ हैं उसको ले लेंगे। अगला, अब इनके अंदर क्या होता है, देखिए जैसे इनके अनुसार परिस्थितियाँ आएंगी, यानी कि जब इनकी स्वीटेबल कंडीशन होगी, यानी इनके फेवर में अनुकूल परिस्थितियाँ हैं इनके अनुसार, तो ये क्या करते हैं, बहुत सारे स्लाइम मोल्ड्स एक जगह इकट्ठे हो जाते हैं। ठीक है, और एक जगह इकट्ठे होकर जिस संरचना का निर्माण करते हैं उसको बोलते हैं प्लाज्मोडियम। ठीक है, अगर इनके अनुसार कंडीशन है तो, अगर इनके अनुसार कंडीशन नहीं है तो फिर कोई और बात होगी। यदि इनके अनुसार कंडीशंस हैं तो ये क्या करेंगे, बहुत सारे स्लाइम मोल्ड एक जगह एकत्रित हो जाएंगे जिसको बोलेंगे हम प्लाज्मोडियम। अब जो प्लाज्मोडियम है बहुत लंबा हो सकता है, बहुत दूरी तक हो सकता है, बहुत बड़े एरिया को कवर कर सकता है एक बार के लिए प्लाज्मोडियम। ठीक है, यदि इनके अनुसार कंडीशन नहीं है, यानी इनकी प्रतिकूल परिस्थितियाँ, अनफेवरेबल कंडीशंस आ गई, हमारे लिए सूटेबल कंडीशन क्या है, एक नॉर्मल टेम्परेचर हो, ठीक है, वो हमारे लिए सूटेबल कंडीशन है, तो उसमें हम रिप्रोड्यूस कर सकते हैं, अपना भोजन ले सकते हैं। ठीक है, और हमारे लिए प्रतिकूल परिस्थितियाँ क्या हैं, यदि बहुत ज़्यादा टेम्परेचर हो जाए 50 या 52 तक, 49, 50, 52 तक अपन सहन कर लेते हैं, उससे ऊपर जाएंगे तो वो हमारे लिए अनफेवरेबल कंडीशन हो जाएगी। तो वही चीज़ इनके लिए, यदि ऐसी कोई अनफेवरेबल कंडीशन इनके लिए आ जाती है तो ये क्या करते हैं, जो प्लाज्मोडियम है वो डिफ्रेंशिएट कर जाता है। डिफ्रेंशिएट करने के बाद वो बदल जाता है फ्रूटिंग बॉडी में, यानी फलन का है, और उस फ्रूटिंग बॉडी के ऊपर क्या होते हैं, स्पोर्स, बियरिंग स्पोर्स एट देयर टिप। इसकी स्ट्रक्चर देखिए, यहाँ देखिए, ये प्लाज्मोडियम है, प्लाज्मोडियम के लिए अनफेवरेबल कंडीशंस हैं। ठीक है, इसके अनुसार कंडीशन नहीं है, ये क्या करेगा, डिफ्रेंशिएट कर जाएगा और डिफ्रेंशिएशन के बाद क्या बन जाएगा, फ्रूटिंग बॉडी, इसको बोलेंगे अपन फ्रूटिंग बॉडी। और इसके ऊपर क्या लगे हुए हैं, ये स्पोर्स लगे हुए हैं। ठीक है, बहुत सारी संख्या में होंगे ये स्पोर्स। अब एक स्पोर की संरचना देखें तो एक स्पोर के ऊपर क्या पाई जाएगी, ट्रू वॉल। वो ट्रू वॉल क्या करेगी, इसकी रेजिस्टेंस बनाएगी इसको। अब अनफेवरेबल कंडीशन है, इनके अनुसार कंडीशन है नहीं, इनकी प्रतिकूल परिस्थितियाँ हैं, तो अब इनको कैसे ना कैसे अपना जीवन बचाना है। ठीक है, तो उसके लिए ये कार्य किया गया है जिसका नाम है डिफ्रेंशिएशन, और वो बनाएगा फ्रूटिंग बॉडी, और फ्रूटिंग बॉडी के ऊपर स्पोर है। स्पोर पॉजेज ट्रू वॉल्स, स्पोर के ऊपर ट्रू वॉल पाई जाती है। वो ट्रू वॉल क्या करती है, उसकी रक्षा करती है अनफेवरेबल कंडीशन से, उसको रेजिस्टेंस बनाती है, रहने के लिए उपलब्ध करती है वो। ठीक है, अगला स्पोर डिस्पर्स्ड बाय द एयर। अब एक स्पोर ऐसा है, अब इसके ऊपर ट्रू वॉल है, जब अनफेवरेबल कंडीशन है, एक स्थान पर पड़ा हुआ है, कोई हिलना नहीं डुलना नहीं, इसके लिए ट्रू वॉल बाहरी जो टेम्परेचर है या वाटर है जो भी है उससे इसकी रक्षा कर रही है। जैसे ही इनके अनुसार कंडीशन आ जाएंगी, यानी कि सूटेबल कंडीशन आई, ये एयर से डिस्प्रेस हो जाएगा, और डिस्प्रेस होने के बाद कहीं जाके दोबारा ग्रो कर जाएगा और नया जीवन इनका शुरू हो जाएगा। तो एक पूरा लाइफ साइकिल चलेगा। पहले प्लाज्मोडियम बनेगा, प्लाज्मोडियम में अनफेवरेबल कंडीशन आई, डिफ्रेंशिएट करके फ्रूटिंग बॉडी में स्पोर बनेंगे, स्पोर पड़े रहेंगे एक स्थान पर, जैसे ही फेवरेबल कंडीशन आएंगी ये जर्मिनेशन करके प्लाज्मोडियम बना लेगा दोबारा। तो पूरा एक साइकिल चलता है इनका। ठीक है, तो एक बार रिवीजन कर लेते हैं। देखिए स्लाइम मोल्ड क्या है, भोजन के आधार पे सेप्रोफिटिक होते हैं, यानी कि मृतोपजीवी होते हैं, मृत पदार्थों से अपना भोजन प्राप्त करते हैं। ठीक है, लीव्स और ट्विंग्स हैं, जो सड़े गले पदार्थ हैं, पत्तियां हैं, टहनियाँ वो गिरी हुई हैं, उन पे जाके अपना जीवन यापन करते हैं।
अगला, यदि इनके स्वीटेबल कंडीशन है, इनके अनुसार परिस्थितियाँ हैं, अनुकूल इनकी अगर परिस्थितियाँ हैं, तो ये प्लाज्मोडियम जैसी संरचना बनाते हैं, जो कि बहुत लंबी संरचना हो सकती है, बहुत बड़े एरिया को कवर कर सकती है। यदि इनके अनुसार परिस्थितियाँ नहीं हुई, परिस्थितियाँ चेंज हुई, समय सबका बदलता है, प्रतिकूल आई इनकी परिस्थितियाँ, प्रतिकूल आने पर ये क्या करेंगे, फ्रूटिंग बॉडी में चेंज हो जाएगा प्लाज्मोडियम डिफरेंशिएशन से। फ्रूटिंग बॉडी के ऊपर टिप पर क्या बनेंगे, स्पोर्स, स्पोर के ऊपर बनेगी ट्रू बॉल, ट्रू बॉल उसको क्या करेगी, रेजिस्टेंस बनाएगी और उसकी रक्षा करेगी, बाह्य आघातों से रक्षा करेगी और उसके टेम्परेचर से सुरक्षा करेगी। जैसे ही दोबारा इनके फेवरेबल में कंडीशन आई, इनके लिए सूटेबल कंडीशन आई, दोबारा ये जर्मिनेशन द्वारा फिर से एक नया प्लाज्मोडियम बना लेंगे, स्लाइम मोल्ड बन जाएगा। तो ये पूरा लाइफ साइकिल चलता है इनका। अब जो स्पोर्स हैं वो डिस्प्रेस यानी कि परिक्षेपण, परिक्षेपण का मतलब कहता है फैलना, ठीक है, एक स्थान से दूसरे स्थान पर कैसे जाएंगे, वायु के द्वारा, एयर से जाएंगे, ठीक है। थैंक्स फॉर वॉचिंग माई वीडियोज़। वीडियो को लाइक करें, कमेंट करके मुझे बताएं वो कैसा लगा, और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर करें, देश से प्यार करें, माता पिता से प्यार करें। जय हिंद।